अस्सलाम वालेकुम गाइस। गाइस तो देखिए मैं सो रहा था और इन लोगों ने मुझे उठा दिया और बोला ये लेके आने के लिए। देख रहे हैं आप ये लेके, और ये देखो ये दोनों को देखिए, ये दोनों यहाँ पे खड़े हुए हैं और ये साहब बल्ला लेके। इन्होंने कहा कि भाई बल्ले का आज बनाना है व्लॉग। मेरे को नींद से उठा दिया इन लोगों ने और बोला कि बल्ले का बनाना है व्लॉग। आप क्या कहना चाहेंगे भाई? ये आप हाँ को संभाल के रखा हुआ इस बैट को रिपेयर करने के लिए। भाई ये बेड को आज रिपेयर करना है और आपने मेरे को उठाया और इससे करना है। ये देख रहे गाइस, संडे होता है, संडे को अपने टाइम पास करने के लिए खेलता है। मेरा बल्ला था जो खराब कर दिया। आप दिखाएं अपना बल्ला को दिखाएं आज। ये बल्ला इसको चमकाना है। चमकाने के लिए करना क्या पड़ेगा ये बताइए? ये फाइल से घिसना पड़ेगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो चलिए आइए अपने व्यूवर्स को दिखाते हैं इसको किस तरीके से घिसेंगे और किस तरीके से क्या करेंगे। देसी जुगाड़ आज गाइस दिखाएंगे आप सबको, देसी जुगाड़। अच्छा तुमको सिखा रिया है। चलो भाई चलो। हाँ भाई कहाँ पे? ओ भाई इंतजाम पूरा है भाई, इंतजाम पूरा। आज बल्ला चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। उसी जुगाड़ आपको दिखा रहे हैं कि ये जो भूसा है ना, हाँ ऐसा पक्का केमिकल है कि लगा दो। आज हम केमिकल भी अपने हाथों से बनाएंगे। राजीव भाई आप क्या कहना चाहेंगे? बल्ला बनेगा। चलिए आइए बल्ला बनाते हैं। कैप्टन जी क्या कर रहे हैं आप? भाई अभी तो फिलहाल मैं लकड़ी का इसको भूसा इसको लकड़ी का अरे भाई तुम लकड़ी को लड़की समझ के फूल दे दिए। हाँ इसने दिखाई। गाइस आप लोगों को किसी को अपने बैट पर अगर केमिकल वगैरह लगवाना हो तो प्लीज हमारे साथ मुझसे राब्ता करें। हाँ तो इससे होगा क्या? इससे शॉर्ट में कुछ पावर आएगा कि नहीं आएगा? आप ये बताइए। बहुत पावर आएगा। तो गाइस देखिए आज ये बल्ला बनेगा और हम आपको दिखाएंगे कि ये बल्ला किस तरीके से बनाते हैं हम। तो गाइस आप टेक्निक देखिए, कैप्टन का टेक्निक। कैप्टन किस तरीके से, हम ऐसे इनका नाम नहीं लेते कैप्टन भाई। आप मोबाइल में क्या कर रहे हैं? आप दिखाएं मोबाइल में क्या चल रहा है। Wait a minute. Who are you? क्या नुकसान हो गया? देखिए गाइस 2 करोड़ का पैंट पे भूसा गिर गया। दोबारा से ये क्या? ये किस चीज का भूसा है? ये लकड़ी का। वो जो गाय खाता वाला तो भूसा नहीं है ये। अच्छा गाइस देखिए ये लकड़ी का भूसा है। लकड़ी का भूसा डल रहा है लकड़ी में। वाह ये सही देसी जुगाड़ है भाई। हम लोग देसी लोग हैं और देसी जुगाड़ी लगाते हैं। अभी आप देखें जब ये बन जाएगा उसके बाद ऐसा ठोस हो जाएगा अंबुजा सीमेंट इसके आगे फेल। हाँ अच्छा वाह देख रहे हैं गाइस किस तरीके से ये टपक के गिर रहा है। वाह ये देखिए इसमें धुआं निकलना शुरू हो गया है। ओह माय गॉड ये आग ना लग जाए इसमें। ओ भाई ये कुछ अलग ही लेवल का केमिकल है। ओ भाई ये तो स्मेल आप नहीं सुन सकते गाइस, ये सिर्फ हम सुन सकते हैं। कैप्टन पूरे फुटेज में नहीं आ रहे हैं। आप घोड़ा की तरह खड़े हो गए। वो गाइस देखिए किस तरीके से इसमें से धुआं निकल रहा है। कौन सा केमिकल आपने मिला दिया? वो कैप्टन क्या आ गया? केमिकल बहुत हार्ड है। आप देख सकते हैं कैसा हो गया। आप देख सकते हैं हमारा बंदे का हाल। वो आंखें रेड, आंखें नशीली। आंखों से पानी। ओ भाई ये बल्ला है कि आपने ये बल्ला किस सन में लिया था कैप्टन? सन 2023। 2023? अरे यार इतनी जल्दी आपने ये बल्ला खराब कर दिया। अच्छा लिया कितने का था ये बताएं आप? मैं लिए थे पूरे के पूरे 1700। इतना महंगा? ओ भाई 17 साथ गए थे आप? 1700 रुपये का बैग। क्या मिलता है खेल के आपको ये बताइए? तफरी। कभी आप भी खाओ, खिलाते हैं आपको। अरे कहना क्या चाहते हो? अच्छा वीक में कितने दिन खेलते हैं आप? संडे टू संडे कहते हैं। शॉप हो जाता है, फिर हफ्ता महीना, फिर 10 का फिर संडे जाते हैं। अच्छा मस्त जोक मारा ये देखें किस तरीके से केमिकल इसमें डुबो के डुबाया जा रहा है बल्ले को केमिकल के अंदर। गाइस इसमें से अब धुआं नहीं निकल रहा है। ये कौन सा फार्मूला है? निकलेगा गाइस। तो फाइनली केमिकल पूरी तरीके से अच्छे से कैप्टन ने लगा दिया इस बेड पे। अब आगे का प्रोसेस देखते हैं कि इसके बाद कैप्टन इसको क्या करते हैं। सारा कमाल इस भूसे का है।
सारा कमाल इस भूसे का और कमाल बंदा कैप्टन बहुत ये भूसा लाया कौन? मैं तो आया लेट गाइस, मैं तो आया लेट और मैं लेके आया ये असला असला। एक बड़ा वाला हसनैन भाई के लिए, वो छोटा वाला कैप्टन के लिए। हसनैन भाई, आप ये भूसा कहाँ से ले गए? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? भाई आज ये वायरल कर देते हैं, क्या ख्याल है? क्या चीज़? अरे छोड़े ये देखिए गाइस, मोबाइल का स्क्रीन चेंज ओ भाई, खतरनाक लेवल का स्कैम है स्कैम चल रहा है गाइस। गाइस। ये केमिकल ढले जा रहा है, ये पता नहीं बोतल में क्या एलपी कुछ है इसमें। दोबारा से धुआं निकल रहा है गाइस, दोबारा से धुआं निकल रहा है। वो तुम कैसे निकालना नहीं बस। मेरे को अभी फिलहाल नहीं आया, स्मेल वहाँ से वहाँ चला जा रहा है, मेरे पास तक नहीं आ रहा है। चलिए अब आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं कि इसके बाद क्या होता है। अभी तो फिलहाल केमिकल लग रहा है, केमिकल के बाद देखते हैं इसमें क्या होता है। ऑफ्ता तो देखिए ये कैप्टन बल्ला छोड़ के पता नहीं कहाँ चलेगा, इधर आके बैठ गए और ये जग लिया है और ये चीनी मंगा लिया है, पानी। हाँ अबे एक एमरी पेपर लाने क्या किया बंदा, तुम इतना थक गए। वाह भाई वाह वाह वाह। ओ भाई आपका एमरी पेपर भी आ गया दोस्त, आपका एमरी पेपर आ गया। ये भाई अंधाधुन कुछ भी डाल देता है। ये देखिए टैंक ऐसे ही डाल रहा है, वो बोला ऊपर से ही डाल दिया गया। चले आज एक तो भाई ये बंदा हमारा सारा काम यही करता है, देसी जुगाड़। आज की वीडियो है देसी जुगाड़। मेजरमेंट देखे, पता नहीं कितना चीनी डाल दिया। ओ भाई गाइस अभी देख सकते हैं आप, कैप्टन का मेजरमेंट को हसनैन भाई ने गलत करार दे दिया। ये देखिए एक स्पून और इन्होंने मीठा डाल दिया। अगर मीठा ज्यादा हुआ ना हसनैन भाई फिर मीठे लोग हैं, मीठा ज्यादा क्या मीठा है। मीठे लोग हैं, मीठा भी लोग हैं। ये मीठा है, हम मीठे नहीं है, ये मीठा है, ये मीठा है। भाई अभी आपने खुद बोला है ये मीठा है भाई। मीठे अल्फाज है हमारे यार। मजा आया भाई, मजा आया। हाँ, इसमें बोला लगा मैं भाई, हाल यार इतना मुशक्कत नहीं करो। अभी बल्ले का भी 10 मिनट का वीडियो बनाना है। हाँ, वाह वाह भाई आप देख सकते हैं ये 3 गिलास होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। पानी डालना है, आइस क्यूब डालना है और देखते हैं फिर क्या होगा। अब प्रोसेस आ गया आइस क्यूब के ऊपर। आइस क्यूब देखिए हसनैन भाई किस तरीके से निकाल रहे हैं इसमें। वाह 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 बनता है। अभी आप देखना भी आप अभी वही भी करना। बेटा तुमसे ना हो पाएगा। हाँ ये अभी बारी आए। ये वाह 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 भाई, अब मजा आएगा। अब ये लग रहा है कि 3 गिलास है। 3 गिलास ऊपर है। अब ये पूरा मोहल्ला पी सकता है हमारा। अब ये पूरा मोहल्ला पिएगा। अभी इसमें इतनी बरकत होगी। कैप्टन का हाथ लग गया ना, तो बरकत तो होना है। 1 गिलास में दे दिया शरबत। वाह कैप्टन को सारा एक्सपीरियंस है। 3 गिलास, 4 गिलास, अबे बंदे 3 गिलास 5, एक और 6 होना चाहिए ना। अच्छा टोटल शरबत मतलब मेजरमेंट के हिसाब से 5 गिलास लाया था। आप देख सकते हो। चले भाई अपना गिलास इसमें बड़ा बताइए, इसमें कम उसमें डाल दीजिए। चले भाई अपना गिलास खाएं। गाइस इसमें जो वन पंखे में जो पसीने का टेस्ट हमने डाला है ना, हाय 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 उसका टेस्ट लाजवाब। सारा मूड खराब कर दिया। आप क्या कहना चाहिए? हम कहना चाहेंगे कैप्टन ने पानी तो ज़्यादा कर दिया, पर गर्मी है, ठंडा है, जुगाड़ अच्छा, मज़ा आ गया। आपको मज़ा आ रहा है? मेरे को तो भाई मस्त लगा। ओके दिल ठंडा हो गया। भाई साहब शरबत तो पी लिया। अब देखिए कैप्टन फिर दोबारा काम में शुरू। भाई ये बंदा काम का पक्का है। देखिए किस तरीके से बिल्कुल एमडी पेपर को बिल्कुल मेजरमेंट करके ये मेरे ख्याल से कटिंग करेगा। ये क्या करेगा भाई कैप्टन, क्या करोगे ये बताओ? दो मतलब कटिंग होगी। वाह भाई देखें इसमें कितनी मेहनत लगती है। अभी गाइस इसकी घिसाई जारी है। अभी देखते हैं कब इसका रिजल्ट हमारे सामने आता है।
कैप्टन घिस के थक गए। अब प्रोसेस आ गया हसनैन भाई के ऊपर, और हसनैन भाई देखिए किस तरीके से मेहनत कर रहे हैं बल्ले के ऊपर। बड़े मुशक्कत के साथ इसे घिसा जा रहा है, ये देख सकते हैं। इसको एक लेवल पे किया जा रहा है ताकि ये लोग संडे वाले दिन घिस के हाथों में हो गया अब दर्द। कैप्टन ये फाइनल प्रोसेसिंग है, हाँ। ये एंड हो गया। ये एंड हो गया। दिखाएं आप रिजल्ट दिखाएंगे किस तरीके से, ये देख सकते हैं रिजल्ट देखें कितना चमक गया है। आप देख सकते हैं कि कैसा हो गया है ये, ऐसे हाय, हाय। ही मुलायम। ये देखें, हाय हाय वाह वाह। क्या बात है। कैप्टन चेक किया। तो गाइस इसी को, इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं भाई, खत्म कर दो, खत्म करते हैं वीडियो को। सब्सक्राइब लाजमी करें। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं। मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।